हाँ गर्दन घुमाओ, चलो गर्दन घुमाओ, कितनी घूम रही है? हाँ घुमाओ, कितनी घूम रही है? कितनी घूम रही है? और इधर घुमाओ, कितनी फीट से गिरे? कितनी फीट से गिरे हो? 14-48। 14 फीट से गिरे हो ऊपर से। गर्दन नहीं घूम रही, डबल जोड़ लो। गर्दन नहीं घूम रही है ना, और घूम जाएगी तो 300 रुपये देगा। लेट कर ले, देख लो 300 रुपये देगा, गर्दन घूम जाएगी। अरे मैं ये बोला ना, अरे रुक तो सही, मेरा छोड़ दारू की आप तो हाँ तो भी सेम ना आ रहा तू यार, नहीं जा रहा इसको, नहीं जा रहा इसको, नहीं जा रहा। क्या बात कर रही है? अरे रुक तो सही, मेरा छोड़, चल बैठो, गर्दन घुमा, घूमी? हाँ घूमी, आ रहा हूँ, आया आ गया, घूमगी, देख ले, फिर देख ले एक बार, घुमा पहले घुमा ले, और का भाई का ऊपर परेशान करना है भाई को, और होते हैं हमें घूमगी, ऊपर नीचे हो गई, देख ले सेठ जी, क्या नाम ठेकेदार जी, आ जाए इधर, इधर बैठ बैठ बैठ, अरे बैठ इधर आ, आपके लाने चल रहा सही, इधर बैठ, इधर बैठ, बनियान खोल ले, उधर बैठ, सामने मुकर काम दे, मुंह बताऊं करे पीता पहले ही आयो, खोलो चलो, अभी दवा लगा रहा हूँ, 2 दिन लगाए रखना है ना, 2 दिन नहीं 4 दिन लगाओ। चलो इधर देखो, दोबारा इधर देखो, ये जोड़ना है जरा से, बैठ जाओ आराम से, हो गया बैठ जा, बैठ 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 बैठ, डबल आ रहा है, अशु ये इधर देखो, वापस एक इधर मान नहीं गया, इधर देखो, हो गया, आराम हो गया ना पहले, ये नहीं दो ना दवाई लगवा लीजिए। पंडी लगे नहीं हैं, नहीं चेन नहीं चेन छोटे से लगा रहे कि पंडी को जैसे, नहीं इसका नाम ही वही है रोटी, अच्छा चोटी के नाम आते ही प्रसिद्ध है, तो मजदूरी करना मतलब, हाँ और तो में तो गिर के परोले तो कितनी मर्जी माले से दारू पी के करा था काम, दारू पी के करता हूँ। अरे दारू पी के काम करेगा तो गिरेगा तो क्या होगा फिर है? अरे नहीं ये पहली बार गिरा हूँ, साल भर हो गया कोटा करने में, कभी नहीं गिरा हूँ। दारू पी के अगर तू काम करेगा कभी मेरे तो ऊपर भाई संजो है सोए का कहा क्या जवाब है यार, रस्सा लेकर उतरना पड़ता नहीं, रस्सा उसने ऊपर टूट गया था, रस्सा टूट गया, मैं तेरे को नहीं बोला रस्सा टूटेगा, टूट गया वो, डबल करे उधर वो सिंगल सिंगल ये फोन से जो चालू हो साल तक चलवाए वो जहाँ करो, टेंशन मत करे, तीन नारे टेंशन मत करे, गद्दी जान देना खड़ा है तेरे लिए, ये काली में जहाँ मेल लाना रोटी नहीं है तो जो खिला रहा है, और तुम जाके नहीं है तो जो मैं खिला रहा हूँ, ठेकेदार होगा, ठेकेदार होगा, अपने ठेकेदारी गरीब आदमी, ठेकेदार सब आदमी ने हिले लगाए रखा है, जयपुर का है। अरे तो ये आदमी दारू भी काम करता है, ठेकेदारी भी तो रखते हैं उसको, है दारू भी काम करता है, दारू भी काम होता है क्या? अरे बाबू जी दारू, अरे मैं हो तो मने करते तो दारू पिए जो मैं नहीं करन दे, मैं मने कर दे तो सवेरे मैं तो नहीं हो मोड़ा तो मैं ये बच गया तुम्हारा ये, अरे मैं नो करूं 1 लाख की वजह से प्राण नहीं बचते में, बच गया है सर, खराब से सर पे लग जाती है ना, नीचे अस्पताल में भर्ती होता है, नीचे बांटा रहे हैं, नीचे सरकारी पड़ी है, पत्थर पड़े थे ना नीचे, बाटे पड़े हैं, बच गया ना। अब देखो तू, ये का भगवान की शुक्र है, मैं तो दुआ करते चलो यार अभी सवेरे 100 रुपये का तो गाय को चढ़ा डालियो तू, क्या करेगा?
गोया को चला डालूं कुछ या कबूतर अरे को वो दाना तो डालना आज 500 दिनों है, सोमवार है नहीं, भगवान करो 200 रुपया मिठाई बिटवाई मैंने, वो कह रहा बोला 5 साल बटवाले में ले तू ले जा 200 रुपये नहीं, मैं 200 रुपया है तो मैंने तू ले जा, मैंने बगैर टिकट है जा, मैंने 100 रुपए का तो तू गरीबों को चारा, वो गाय को चारा खिलाना और कबूतर को दाना डालना, आई समझ में, समझ गया? माला में 5 साल तेज होता रहेगा, बच गया तू, बच गया। पर्दे गिरा 200 रुपया 5 साल तेज होता रहेगा। इसको 2 दिन बाद फिर दोबारा दिखाना मेरे को, ठीक है? ये दवा लगा रहा हूँ, मुझे भी ये रुई लगा दी है ना, इसको 2 दिन काम मत करने देना भाई। काम को नहीं जा रहा हूँ। क्या रहते गाँव तुम? नहीं काम पर रहते गाँव तुम तो पहले ही आओ यार। वो हाथ का पट्टा वो किसको? मेरा ही कहाँ से? यही वो सामने की थी ना आपके पहले वो, लेकिन कहाँ रहते गाँव, तुम कहाँ रहते हो? मैं तो वहाँ पे रहता हूँ हाँ, किसी हाँ हाँ, तुम्हारी तो शक्ल देखी लगी। हाँ आया था ना मैं एक बार आपको जरूरत था मैं वो यहाँ पे तो आपने पता गया था धीरे मैंने बोला वहाँ पे यहाँ से इतना चल रहा था आ रहे हम जब तक मुझे दारू छोड़ काम मत करने तो दारू पी के। और बरसात में भीगना भी ये टट्टी की हाँ, बारिश में नहीं पीना है, ये बारिश आएगी, ध्यान से जाना तुम। खाना तो आ गया यार, कहाँ सोते जो बोले बम्बे जैसे हो वैसे है वो, यही सुनना हाँ बच्चों के पास हाँ ये बात मान अभी तेरे थोड़ा बहुत दर्द है ना, और खत्म हो जाएगा ना। सुबह तक हो जाए ठीक ये आपका बिल्कुल ही आज ही से हुआ क्या यार? नहीं होगा आज तो हुआ बहुत आज ही से हुआ क्या तुम? आधा सही हो गया तो आधा से हो गया ना, आधा हो अब गया आधा से हो जाएगा अब यार। तू बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, अभी तेरी जमीन बेच रहा था, बचा दी तेरी जमीन, जमीन बेच दूंगा मैं, ये मैं तो भेज करूंगा। दूंगा हाँ तो वही कह रहा मेरा था। बाप बहुत छोड़ के गया मेरे लिए तो हाँ तो वही तो कह रहा हूँ ना, तेरी जमीन बचा दी ना मैंने, जमीन बिक जाती तो सारी ये भी हैं, जमीन बेच दूंगा, ये कर दूंगा, मेरी गर्दन सही करवा दो। तो चल पैंट शर्ट पहन, तो सर पहले बनियान करना।